इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में 3 अमेजिंग फैक्ट्स जो आपको जरूर पता होने चाहिए। नंबर 1, क्या आप जानते हो कि सिनोनिम का सिनोनिम क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं कि सिनोनिम एक ऐसा वर्ड है जिसका ऑफिशियली कोई सिनोनिम नहीं है। नंबर 2, इंग्लिश लैंग्वेज का सबसे बड़ा वर्ड 45 लेटर्स का है, नियोमोनुअल माइक्रोस्कोपिक सिलिको वोल्कानिक ओनियोसिस। ये एक लंग्स की बीमारी का नाम है जिसे सिलिकोसिस भी कहा जाता है। नंबर 3, किया आप जानते हो कि इंग्लिश में टोटल कितने अल्फाबेट्स होते हैं? अब आपको कहेंगे 26, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इंग्लिश में 26 लेटर्स होते हैं, न कि अल्फाबेट्स। अल्फाबेट का मतलब होता है वर्णमाला, जो हर लैंग्वेज में सिर्फ एक ही होती है।